अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फारूक अहमद। वेलकम टू बिजनेस आइडियाज़। आज मैं आपके साथ बहुत ही प्रॉफिटेबल और आसानी से मैनेज किया जाने वाला बिजनेस शेयर करने जा रहा हूं, जो कि है ऑस्ट्रेलियन तोते या बजीज के बारे में। मैं 10 पेज की मैंने फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाई है, जिसकी इनिशियल कॉस्ट 20 से 25 हज़ार रुपए है। 10,000 रुपए इसके 2 केजीज के लिए है जो आपको चाहिए होंगे, और बाकी 15,000 रुपए आपके बर्ड्स के लिए और उनकी खुराक के लिए है। आपने पहले 3 स्क्वायर फुट का एक पिंजरा ले लेना है, और एक पिंजरा आपने अलमारी नुमा, जिसके अंदर डिफरेंट छोटे छोटे पिंजरे होते हैं, 1 फुट या 1.5 स्क्वायर फुट के होते हैं। उसकी कॉस्ट तकरीबन 7 से 8 हज़ार रुपए है। और मार्केट से आपने 10 पेयर्स लेने हैं, जो कि 20 परिंदे बनेंगे। 20 परिंदों में आपने 10 मेल और 10 फीमेल लेने हैं। मेक श्योर करें कि परिंदे जो भी आप मार्केट से लें या ऑनलाइन खरीदें वो हेल्दी हों और मेल्स एंड फीमेल इक्वल हों, इक्वल तादाद में हों। मेल्स की आसानी से पहचान जो है वो है उसकी चूंच के ऊपर नॉस्ट्रल की साइडें हैं, जो वो नीले या पर्पल कलर की होती हैं। जब आप मार्केट से ये परिंदे लेने जाएंगे तो इनकी एवरेज कॉस्ट 400 से 600 रुपए है। अगर आप 10 पेयर्स लेंगे तो आपको ये कॉस्ट 10,000 रुपीज पाकिस्तानी रुपीज में पड़ेगी। जब आप 10,000 रुपीज के आपके पास परिंदे आ जाएंगे तो आपने इन्हें 3 स्क्वायर फुट का जो पिंजरा आपने बाई किया है मार्केट से, उसके अंदर इनको रख देना है और इनको बाजरा डालना शुरू कर देना है, जो कि इनको रेगुलर जो आपने इनको चीज देनी है वो बाजरा ही सुबह को देना है और शाम को देना है। और साथ ही इनका सुबह और शाम को पानी जरूर चेंज करना है, और इनका जो पिंजरे का जो फ्लोर है वो मेक श्योर करना है कि वो साफ रहे। आप देखेंगे 1 वीक के बाद ये आपस में पेयर्स बनाना शुरू कर देंगे। जैसे ही ये पेयर बनाते जाएं, आप एक एक पेयर को पकड़ के दूसरा जो अलमारी नुमा पिंजरा आपके पास है उसके अंदर आपने शिफ्ट करते जाना है, और साथ ही एक कुज्जा मट्टी का बना हुआ जो मार्केट से मिलता है उसके अंदर छोटा सा सुराख करके इनके अंदर रख देना है, जिसकी तकरीबन कॉस्ट 40 से 50 रुपए में पड़ेगा आपको। जैसे ही आपके 10 पेयर्स कंप्लीट हों, ये बड़े पिंजरे में चले जाएंगे, और 1 से 2 वीक के बाद जब ये पेयर बन जाएगा, 1 से 2 वीक के बाद ये अंडे देना शुरू कर देते हैं। अगर ये अंडे कच्चे दे तो इनके अंदर कैल्शियम की कमी है। कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप लोकल वेटरनरी शॉप से कैल्शियम की गोलियां ले लें, बहुत ही कम कीमत में मिल जाती हैं। इनको पानी में मिला के दे दें, या मुर्गियों के अंडे के छिलके आप इनको डालें, उनसे इनकी कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी। जैसे ही ये अंडे देना शुरू करें, ये यूजुअली 8 से 12 अंडे देते हैं। अगर आपके पास 10 पेयर्स हैं तो हम इनकी कम से कम एवरेज लगाएं तो ये 80 अंडे आपके पास बनेंगे। 80 अंडे तकरीबन 18 से 21 दिनों के अंदर बच्चे निकलना शुरू हो जाएंगे। जब ये आपके पास सारे बच्चे निकल आए, अगर किसी अंडे से बच्चा नहीं निकला या निकल के मर गया किसी वजह से, तो अगर हम इनको 70 बच्चे ही काउंट करें। जब इनके बच्चे भी निकल आए तो आप इनको साथ छल्ली और दूसरे फ्रूट भी दे सकते हैं, नट्स भी दे सकते हैं, ताकि ये हेल्दी रहे और अपने बच्चों को अच्छा फीड करवाएं। 3 से 4 हफ्ते के बाद बच्चों के पर आना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही वो पर आते जाएं, बच्चे कुज्जों से बाहर निकलेंगे, और इन सब 70 के 70 बच्चों को आपके पास जो 3 स्क्वायर फुट का पिंजरा है उसके अंदर शिफ्ट कर दें, ताकि जो आपका ब्रीडर पेयर है वो 1 से 2 वीक में अंडे देने के लिए तैयार हो जाए। आपने जो उधर शिफ्ट करने हैं 70 बच्चे, अगर आप उन्हें 1 वीक के बाद मार्केट में सेल करें या ऑनलाइन सेल करें, उनकी एवरेज प्राइस 400 से 500 पर यंग बर्ड होगी, अगर आपके पास हेल्दी बर्ड हैं। अगर हम इनकी एवरेज कॉस्ट 400 से 500 लगाएं, अगर आपके पास 70 बर्ड्स हैं तो ये आपको 30 से 35 हज़ार रुपए जनरेट करेंगे, जो आके आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट प्लस प्रॉफिट के साथ 2 माह के अंदर रिटर्न हो जाएगा। अगर आपने मंथली एवरेज लगानी है तो आप 5-5 पेयर का हिसाब रखें तो ये आपको 15 से 20 हज़ार रुपए रिटर्न देंगे। और अगर किसी ने फुल टाइम प्रोफेशनली करना है तो 20, 30 या 50 पेयर के साथ भी कर सकता है। अगर किसी ने साइड बिजनेस करना है या घर में खवातीन ने करना है तो ये बहुत ही आसानी से मैनेज किया जाने वाला है और अच्छी इनकम देता है अगेंस्ट योर इन्वेस्टमेंट के। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन और इस वीडियो के बारे में कोई भी किसी तरह की भी हेल्प चाहिए तो मुझे प्लीज कमेंट में पूछें, मैं कोशिश करूंगा जवाब देने की। मजीद वीडियोस के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मैं इंशाल्लाह मजीद परिंदों के बारे में, छोटे स्मॉल बिजनेस आइडियाज के बारे में वीडियो बनाता रहूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।